subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates. वो लेके आए थे तो माँ बिल्कुल नहीं बोल रहे थे, ऐसे लग रहा था मरी हुई है ऐसे। सांस नहीं चल रही थी, मरी हुई डाल गए यहाँ पे डाल गए थे। ऐसा हाल ही मतलब पता नहीं ऐसा हाल कर दे, किसी का नहीं देखा जिंदगी में, ऐसा पहली बार देखा है ऐसा हाल। After nearly 4 days of absconding, the priest, prime accused in the alleged gang rape and murder of the Anganwadi worker in Uttar Pradesh's Badaunyu district, was arrested Thursday night. The other two accused were arrested after an FIR was lodged Tuesday under sections 376D, gang rape, and 302, murder. The print is here at the alleged crime spot in Uttar Pradesh's Mewali village, where the alleged gang rape and murder of a 50-year-old Anganwadi worker took place in the intervening night of Sunday and Monday this week. The police are stationed here, and as you can see behind me, this area has been completely cordoned off. There is a green house, and beside that there is a partially damaged wooden house where nobody lives, but the well where the two accused say they found a woman fallen down is there. According to the postmortem report, the police have said that the woman's ribs were broken, one of her legs was fractured, and there were severe injuries to her private body parts. This mandir is around 10 to 12 kilometers from the woman's house in Kioli village. However, shockingly and quite surprisingly, the three accused had carried the woman to her house in Kioli village. The family members have told us that the accused had got her in a car, in a vehicle, and dropped her and told them that she had fallen off in a well. And before they could react, they drove off in the car. We are at the house of the 50-year-old Anganwadi worker who was allegedly gang raped and murdered on Sunday. You can see behind me is the mattress which her family members have told us that the three accused got her wrapped up in the vehicle in which they got her after the crime took place. This mattress behind me has still not been taken away by the police for any sort of forensics or any sort of test. This entire mattress, as you can see, is covered with blood. The family members of the 50-year-old woman have told us that there was excessive bleeding from her private parts and that she was partially uncovered and was there only with bits and parts of her clothes. They have told us that the injuries in her bottom private parts reveal that she was hit continuously, consistently with a sharp object. हमारी माँ यहाँ से निकली थी शाम को 5 बजे, उसे बोल के गई थी कि मैं मंदिर पे जा रही पूजा करने, सुबह आऊँगी। तो हम सब लोग सो गए थे, तो रात के 11:30 बजे वो तीन लोग आए थे। कौन कौन? वेदराम और वो बाबा और वो जसपाल गाड़ी से आए थे वो। तो उतार के यहाँ पर डाल गए। हमने पूछा इनको क्या हुआ, हाँ। तो उसने वेदराम ने बोला कि मैं आया तो ये मंदिर पर गैर होश पड़ी थी। आपकी माँ की हालत कैसी थी जब वो लाए थे? वो लेके आए थे तो माँ बिल्कुल नहीं बोल रहे थे, ऐसे लग रहा था मरी हुई है ऐसे। तो आप लोगों ने पुलिस को कब फोन किया? पुलिस को दिन में फोन नहीं किया, पहले गए थे थाने गए थे। कौन से थाना? उगहती। उगहती, तो सारी पुलिस वो ने हरिपुर में कोई कांड हो गया था, ढाल भाल कस गई थी, वहाँ लगे हुए थे सारी पुलिस। मम्मी यहीं पे थी? मम्मी घर पे ही थी। कब देहांत हुआ उनका? फिर देहांत, फिर शाम को फोन किया 112 पे, फिर पुलिस आई, फिर पुलिस और पुलिस आई, फिर पोस्टमार्टम के लिए भेजा, फिर उस रात को तो पोस्टमार्टम के लिए। आपने संडे रात को पुलिस को कॉल किया था या सोमवार को? सोमवार को किया था, दिन में 3 बजे। दिन में 3 बजे? हाँ। रविवार रात से लेके सोमवार 3 बजे तक आपने पुलिस को खबर नहीं की? पुलिस को दिन में गए थे ना, तो मैं बोल रहा हूँ वहाँ पे सारी पुलिस वाले वहाँ थे। रात को ही गए थे आप लोग? हाँ, रात को नहीं गए थे, सुबह को गए थे। रात को मैं अकेला कैसे चले आता, कोई नहीं था, दम यहीं पे घुट गया था उनका। हाँ, वहाँ से घुटा हुआ आया था। अच्छा अच्छा, फिर आप गए, फिर पुलिस वाले आए थे? हाँ, फिर 112 में फोन किया, फिर पुलिस वाले आए, फिर उसको बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। आपकी मम्मी हमेशा जाती थी उस मंदिर पे? पहले से जाती थी, उस पे भी जाती और मंदिरों पे भी जाती थी। अब पानी वानी दिया था आप लोगों ने? कुछ बोली थी वो? नहीं, कुछ भी नहीं बोली थी। सांस नहीं चल रही थी, मरी हुई डाल गए यहाँ पर डाल गए थे। कपड़े क्या पहनी हुई थी? कपड़े तो
साड़ी पहन के गई थी, पर आई थी कुछ भी नहीं पहनी थी, पेटीकोट वाइज पहनी थी भाई, बस पेटीकोट में आई थी। हाँ, ब्लाउज पहनी थी, पेटीकोट। साड़ी कहाँ था? साड़ी फेंक गई, यहाँ पे फेंक गई साड़ी भी, साड़ी ऊपर से डाली थी साड़ी। अच्छा, खून था नीचे? हाँ, बहुत था, बहुत खून था। आपने देखा था क्या हुआ था? क्या हुआ था? हम लोग जो देखा था खून खून था भाई, खून खून था बस। अच्छा, और पैर टूटा था, पैर टूटा था। सांस चल रही? नहीं नहीं, सांस नहीं चल रही। फोन टूट रखा? फोन तोड़ फोन भी तोड़ के डाल गए यहाँ पे। ऐसा हाल ही, मतलब पता नहीं ऐसा हाल कर दिया, किसी का नहीं देखा जिंदगी में, ऐसा पहली बार देखा है ऐसा हाल। अभी आप लोग क्या चाहते हैं, क्या हो? क्या उनको कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए, फांसी होनी चाहिए उनके लिए। और ये छोटी बच्चियाँ दो, इनका पालन पोषण कौन करा, कौन बे करने वाली थी, उनकी सरकारी नौकरी थी, सारा कुछ वही खड़का खच्चा सब बे चला रही थी। भाई भी छोटा है, अभी भाई भी परिवार नहीं चला सकता, वो खर्चा भी चला, खर्चा भी सारा वही चलाती थी। और पापा का दिमाग ऐसे ही, पापा तो ज़्यादा बात भी नहीं कर सकते, किसी से नहीं बोल सकते, नहीं। हाँ, कॉल आया था। कौन से दिन को? 3 तारीख को आया था। बुला रहे थे? हाँ, बुलाया था, जब गई थी कॉल करके बुलाया, ज्यादा कॉल आई थी, फिर शाम को गई थी, फिर 5 बजे। अच्छा, एक बात बताओ, आप तो उसी गांव से हो जहाँ पे बाबा रहते हैं, वहाँ के गांव की औरतें या फिर जो लोग रहते हैं, वो क्या बोल, क्या करता था वो बाबा? वो बुलाती थी लेट जाए, पूजा वगैरह करती थी, फिर घूम कोई कुछ होता था प्रोग्राम तो अपने बाबा को बुलाती, घर पर बाबा जाते थे घूमने के लिए, और वहाँ के लोग भी आते थे मंदिर। बर्ताव कैसा है बाबा? ऐसा ही है, बर्ताव गलत ही है। गलत ही है? हाँ, दिमाग अब जब इतनी वो भक्ता ही करते, दिमाग करते ही हो, मतलब बहका देता था। हाँ, बहका देता था, जो ऐसे नहीं किसी पे है तब भी भूत प्रेम का चक्कर है तुम पे, जो वगैरह जो ऐसे ज्यादा करता था। अच्छा, भूत वगैरह भगा बोलता था? हाँ, भूत वगैरह भगा दूंगा मैं, भूत का साया है तुम पे, ये साया है। मम्मी को हमने शाम को देखा था, जब पोस्टमार्टम के लिए ले आ रहे थे शाम के लिए, तो कैमरा से फोटो खींचे थे, नीचे से बहुत बुरा हाल हो रहा था, उनका ब्रेन बहुत आ रहा था, फिर उसको मार रखा था, मतलब बॉडी पर नीचे शरीर पे चोट थी ज्यादा तक, और नीचे बहुत चोट थी नीचे शरीर। कैसा लग रहा है, मतलब नीचे का चोट कैसे? किसी से मारा है, मतलब लोहे की चीज से, और वैसे बात करके मार डाला है, कुछ ऐसी चीज। कैसे लग रहा था? हाँ, इतना चोट है, और बहुत बुरी, मतलब ऐसी दिशा किसी की नहीं थी जैसी देखी, पहली बार देखी थी ऐसी दिशा, बहुत बुरी तरह से मारा, बेरहमी से। हाँ, बेरहमी से। ये नहीं छोटे, ये नहीं सोचा, इनके छोटे छोटे बच्चे हैं, पता नहीं कैसे रहेंगे कैसे नहीं, सारा कुछ पता था बाबा के लिए, कि छोटे छोटे बच्चे हैं, परिवारिक वाले में सारा सब कुछ पता था उसको बाबा को। With Suraj Singh Bist, this is Bismi Taskin reporting from Uttar Pradesh's Kiauli village in Badaiyu district.